दोस्तों, मेरा नाम सुशील शर्मा है। अपना एमजीबी जो कराया था वो कराया था 8 नवंबर 2022 को। मेरा वेट 128 केजी था। अभी मेरा वेट 82 केजी है। 1 साल 1 महीना हो गया है। और वेट कम होने से पहले, जब मैंने ऑपरेशन कराया उससे पहले जो है ना, मुझे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम थी खर्राटों की। मैं खर्राटे लेता था तो मुझे पूरी रात नींद नहीं आ पाती थी, मैं सो नहीं पाता था और थोड़ी सी देर दौड़ने से चलने से मैं थक जाता था। लेकिन अभी जब से ऑपरेशन कराया मैं बहुत अच्छा हो गया हूँ। मुझे दौड़ने में, खेलने कूदने में कोई परेशानी नहीं होती है। मैं अपने बच्चों के साथ अच्छे से खेल पाता हूँ और अब मुझे बहुत आसानी हो गई है। पहले मैं क्या है, ज़्यादातर रोटियाँ, पराठे, पूरी, समोसे खाता था, लेकिन अभी क्या मुझे फ्रूट्स बहुत अच्छे लगने लगे हैं और अब मैं अपनी लाइफ को फुल एंजॉय कर रहा हूँ। मुझे किसी तरह की कोई परेशानी नहीं है। और ये मैंने कराया था कुलार हॉस्पिटल बीजा में। डॉक्टर कुलदीप जी ने बहुत अच्छा ऑपरेशन किया। मुझे किसी भी तरह की कोई परेशानी नहीं होती, खाना खाने में कोई परेशानी नहीं है, किसी तरह की कोई परेशानी नहीं है। मैं अपने आप को बहुत बेटर फील कर रहा हूँ, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है।